निस्कोमेट फेटल डॉपलर ND104। सबसे पहले आप बॉक्स को ओपन कीजिए। इसके बॉक्स में आपको निर्देश पुस्तिका, चार्जर, और फेटल डॉपलर दिया गया है। सबसे पहले दिए गए चार्जर की पिन को आप डॉपलर के निचले हिस्से में लगाइए और उल्टे हाथ की तरफ दिए गए बटन को दबाइए। ये उपकरण बच्चे की दिल की धड़कन को सुनाई देने के लिए उपयोग होता है। डॉपलर पर 2 बटन भी दिए गए हैं। एक बटन की सहायता से आप उसकी आवाज को बढ़ा और दूसरे बटन की सहायता से उसकी आवाज को घटा सकते हैं। उपयोग के बाद उल्टे हाथ की तरफ दिए गए बटन से आप इस उपकरण को बंद कर सकते हैं।